अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। ये आज हमारे पास एक मशीन आई है, वॉशिंग मशीन डबल हायर कंपनी की है। तो उसका टाइमर ख़राब हो गया था, तो उसका मैंने टाइमर मंगवाया है। ये चेक कर सकते हैं आप। ये जो राइट साइड पे ये दो पैनल नज़र आ रहे हैं आपको, ये यहाँ पे लगी कैपेसिटर की तरह लगेगी मोटर की। ये जो दूसरा है, यहाँ पर एक साइड पे लगेगी बेल की और दूसरी जो कॉमन लगेगी। तो ये जो पीछे लगा हुआ है, ये टाइमर सेलेक्ट करने के लिए होता है, वक्फा कितना है देख सकते हैं आप। ये हायर की वॉशिंग मशीन में लगता है।